बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयदा मेहरीन अज़ीमी कलर थेरेपी के साथ तबीबा हूँ, कलर थेरेपिस्ट हूँ। इस इमराज़ का मैं बताती हूँ जिसको कलर थेरेपी भी कहते हैं। और मेरे अच्छे अच्छे व्यूवर्स, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप बहुत खुश होंगे, खैरियत से होंगे। और अल्लाह ताला की जो एक नेमत है, हर मौसम, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि अल्लाह ताला की एक नेमत है, तो ये सर्दी भी जो है ये एक तरह से अल्लाह ताला का एक तोहफ़ा है, एक नेमत है। उम्मीद है आप इस सर्दी को बहुत इंजॉय कर रहे होंगे। आज का मर्ज़ मैं पहले बता दूं, जिसका इलाज मैं कलर थेरेपी से बताऊंगी। वो मर्ज़ है हिचकी, जिसको फवाक भी कहते हैं, और हिकअप। हिचकी देखने में तो मामूली लगती है, अगर ये मामूली है और फ़ौरन बंद हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर हिचकी जो है, अक्सर लोगों को जो है वो मुसलसल हिचकी लगी रहती है, या वक्फे वक्फे से उनको ये मर्ज़ जो है ये लाहक हो जाता है, जिसकी वजह से मरीज़ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, बहुत ज़्यादा आजिज़ आ जाता है। तो इस पर तफसीली अभी मैं बात करूँगी। इससे पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग मेरी वीडियोस को पूरा देखें, उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यह आपकी तरफ से मेरे लिए एक हौसला अफजाई जो है उसका एक तोहफ़ा होता है। इंटरनेशनल रूहानी स्कॉलर और मेरे रूहानी उस्ताद ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने औरतों को बहुत नवाजा है। जो आज का जो दौर है, जदीद इल्म आगाही का दौर है, इस दौर में ख़वातीन को चाहिए कि वो अपने हकूक़ के लिए जद्दोजहद करें। ख़वातीन जब तक अल्लाह ताला की अता की हुई सलाहियतों से वाकिफ़ नहीं होंगी, उनसे काम नहीं लेंगी, तो ये माशरा नहीं सुधरेगा। क्योंकि अल्लाह ताला ने सबको, मर्द व ख़वातीन को रूहानी सलाहियत की हैं, और रूहानी सलाहियतों से आगाही ना हासिल करना बहुत बड़ी जो है नाशुक्री है, कुफ़रान नेमत है। तो ख़वातीन को चाहिए कि वो अपने हकूक़ के लिए जद्दोजहद करें, और जो अल्लाह ताला ने उनको सलाहियतें अता की हैं, उन सलाहियतों से जब वो वाकिफ़ होंगी और उन सलाहियतों को काम में लाएंगी, तो वो माशरे में अपना एक बुलंद मुकाम पैदा कर लेंगी। क्योंकि अल्लाह ताला जो हैं वो हम सब हैं, और अल्लाह ताला हम सब के अंदर हैं। मर्द व ख़वातीन दोनों अल्लाह ताला की तख्लीक है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं तुम्हारे अंदर हूँ, तुम मुझे देखते क्यों नहीं। और एक और कुरान की आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं तो तुम्हारी रगे जान से ज़्यादा करीब हूँ। एक और कुरान पाक की आयत है, उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो कोई बुराई करेगा उसको उतना ही बदला मिलेगा जितनी उसने बुराई की होगी। और जो लोग नेकी करेंगे, जो उसमें ख़वातीन व हज़रात हों और वो मोमिन भी हों, तो वो उनको जन्नत में दाखिल किया जाएगा और वहाँ पर उनको बेहिसाब रिज़्क़ दिया जाएगा। कलर थेरेपी की बात कर लेते हैं। बच्चों की जो एक बीमारी है, जिसको हेमोलिटिक डिज़ीज़ यानी कि खून की बीमारी है, उसके अंदर जो है बच्चों के जिस्म के अंदर जो एक मादा है वो येलो कलर का वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से बच्चों का जो है उनको यरकान हो जाता है। और ये मादा जो है अगर दिमाग में पहुंच जाए तो बच्चों की जहनी नशोनुमा वो मुतासिर होती है। इसका इलाज के दो तरीके हैं। नंबर एक खून की तब्दीली, और नंबर दो है रंगों से इलाज। रंगों से इलाज में बच्चे को नीले रंग की रोशनी में रखा जाता है, जिसकी वजह से उसके अंदर जो है वो कमी पूरी हो जाती है और बच्चे को सेहत मिल जाती है। और इस बीमारी का इलाज जो है वो नीली रोशनी है। रंगों से जो इलाज है वो मरीज़ के अंदर इम्यूनिटी को बहाल करता है। जो बच्चे कमज़ोर पैदा होते हैं, बहुत उनका वज़न कम होता है, तो उनको हॉस्पिटल में इंक्यूबेटर में रखा जाता है, जहां उनको ऑक्सीजन और बनफशी कलर की जो रोशनी है वो उनको पहुंचाई जाती है, जिसकी वजह से बच्चों की जो नशोनुमा है वो पूरी हो जाती है। रंगों से हर उस बीमारी का इलाज हो सकता है जो इंसान को इब्तदाए आफरीनिश से उसको वर्षे में मिली है, और उन तमाम बीमारियों का इलाज जो है वो रंगों से बहुत आसानी के साथ किया जा सकता है। चलिए रंगों से बातें करते हैं। आज का जो कलर है वो सियाह कलर है, सियाह रंग यानी कि ब्लैक कलर।
उसके मैं कुछ ख़वास आपको बताती हूँ। सियाह रंग जो है ये पुरस्रारियत, शख्सियत का वक़ार और बहुत ज़्यादा पुरएतमाद जो है हैसियत का हामिल कलर है। और ये कलर जो है शाही लिबास का कलर रहा है। ब्लैक कलर जो है वो शाही लिबास में इस्तेमाल होता था बहुत ज़्यादा। इसके अलावा ये कलर जो है अपने अंदर पुरस्रारियत रखता है, शुजाअत, इक़्तिदार, मर्दानगी, नफासत और बहुत ज़्यादा जो है सुकून वाला कलर जो है ये कहलाता है। और जो है ख़वातीन अक्सर जो है ख़वातीन जो हैं वो सियाह रंग का लिबास जो है वो पहनना पसंद करती हैं। सियाह रंग का लिबास जो है उसमें एक ख़ास किस्म की कशिश महसूस होती है। इसके पहनने से तमानियत का एहसास होता है। अक्सर लोग कहते हैं कि सियाह रंग जो है ज़ेब तन करने से बहुत ज़्यादा एतमाद झलकता है। और सियाह रंग जो है जो लोग पसंद करते हैं सियाह रंग को, उनकी शख्सियत में पुरस्रारियत होती है और वो लोग बहुत ज़्यादा संजीदा तबह होते हैं, खामोशी को ज़्यादा पसंद करते हैं और कुछ वो लोग गहरे होते हैं। तो ये सियाह रंग के मैंने कुछ ख़वास बताए हैं और बाकायदा जो ख़वास हैं वो अगली वीडियो में मैं आपको बताऊँगी। आज के मर्ज़ की तरफ चलते हैं। आज का मर्ज़ है हिचकी, जिसको फ़वाक कहते हैं और हिकअप कहते हैं। जिस तरह हमारा फेफड़ा जो है उसमें कोई तकलीफ़ देह चीज़ हो तो वो उसको दूर करने के लिए वो खांसी की जो है वो शक्ल अख्तियार करता है, खांसी होती है हमें बार बार। इसी तरह हमारा जो फ़म मैदा है वो भी कोई वहाँ पे कोई मसला हो, कोई तकलीफ़ देह चीज़ हो, अज़ियत वाली चीज़ हो, उसको वो हिचकी की सूरत में जो है वो दूर करता है। इसके अलावा हमारे जिस्म में जो पर्दा शिकम है जिसको डायफ्राम कहते हैं, डायफ्राम में किसी किस्म का कोई मसला हो जाए तो उसकी वजह से भी जो मर्ज़ है हिचकी का ये शुरू हो जाता है। और बाज़ औक़ात देखा गया है कि हिचकी शुरू हो जाए तो वो रुकने का नाम नहीं लेती। तो हिचकी के मैं असबाब बता देती हूँ। इसके असबाब में ये है कि गलीज़ और बादी ग़िज़ाओं का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल, इसके अलावा चिकनी चीज़ों का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल और इसके साथ साथ रिया की ज़्यादती, सुफ़रा की ज़्यादती, गुर्दे का कोई मर्ज़ हो, जिगर का कोई मर्ज़ हो, कोई मसला हो, उसकी वजह से भी ये हिचकी का मर्ज़ जो है वो लाहक हो जाता है। बदहज़मी भी इसका जो है इसका सबब बन सकती है। इसके साथ साथ गले या मैदे में किसी किस्म की कोई सोजिश हो जाए उसकी वजह से भी, और इसके साथ साथ बहुत जल्दी जो अक्सर बाज़ वक़्त खाना खाया जाता है उससे भी ये मर्ज़ शुरू हो जाता है। और बाज़ औक़ात हम बहुत ज़्यादा कोई खुश्क किस्म की ग़िज़ा हम जो है खाते हैं, निगलते हैं, जिसकी वजह से जो हमें ये मर्ज़ है हिचकी का वो लाहक हो जाता है। अब मैं इसकी अलामात बता देती हूँ। इसकी अलामात में सबसे अहम अलामत यही है कि बार बार ख़ास आवाज़ के साथ हिचकियाँ शुरू हो जाती हैं और इसके साथ साथ मैदे के ऊपर दबाव होता है, ज़ुबान खुश्क हो जाती है, प्यास जो है वो बार बार लगती है और बार बार हिचकी की वजह से पेट में जो है वो दर्द शुरू हो जाता है। इसके साथ साथ नफ़क और कराकर की जो है ना वो शिकायत भी जो है वो पैदा हो जाती है। अब मैं इसका परहेज़ और ग़िज़ा बता देती हूँ। इस मर्ज़ में खाना जो है वो भूख रख कर खाएँ और जितनी भी बादी चीज़ें हैं, तली हुई चीज़ें हैं, उनको अवॉइड कीजिए। और इसके साथ साथ जैसे अरवी है, आलू है, बैंगन, माश की दाल, इस तरह की जो चीज़ें हैं उनसे आप उनको परहेज़ रखें। और जो है आप ग़िज़ा में आप मूंग की दाल है चपाती के साथ वो ले सकते हैं, बकरी का शोरबा लें और जितने भी सिट्रस फ्रूट हैं जैसे मौसमी है, माल्टा, किन्नू या चकोतरा, वो फल आप इस्तेमाल करें। पानी ज़्यादा इस्तेमाल करें, पानी थोड़ा थोड़ा घूट घूट करके पिएं, उससे भी आपका जो है ये मसला हल हो जाएगा। और जो सब्ज़ियां हैं जैसे पालक है, कद्दू है, तुरई है, करेले, इस तरह की सब्ज़ियाँ जो हैं वो ज़्यादा इस्तेमाल करें अपनी ग़िज़ा के अंदर, उनको रखें। सैलड है उसको अपनी ग़िज़ा के अंदर रखें। और जितने भी बाज़ारी खाने हैं या जो भी बहुत ज़्यादा ऑयली खाने हैं उनसे आप परहेज़ करें।
और इसके साथ साथ एक नींबू लें, उसको 2 टुकड़े करें। आधे नींबू के ऊपर आप थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च लगाकर वो उसको थोड़ा सा उसको चूसना शुरू करें। पानी जो है वो नीम गर्म लें, थोड़ा एक घूंट करके पानी उसको पिएं। और इसके अलावा एक काम और करें कि आप एक शॉपर लें, उसके अंदर मुंह डालकर आपने 2-3 मिनट तक उसके शॉपर के अंदर आपने सांस लेना है। उससे भी जो है हिचकी जो है ना फ़ौरन रुक जाती है। अगर हिचकी जो है आपको बार बार आती है और बार बार आप इससे परेशान हैं, कोई मसला हल नहीं हो रहा, तो मैं कलर थेरेपी आती हूँ, वो आप कीजिए। उससे आपका मसला हमेशा हमेशा के लिए हल हो जाएगा। ये येलो कलर और ये आसमानी कलर। इसके लिए आप क्या करेंगे, इसके लिए आपने शीशे की बोतल लेनी है और इस पर ये येलो कलर का सेलोफेन पेपर चढ़ाना है आपने शीशा टेप से। और ये जो शीशे की बोतल है इस पर भी आपने जो आसमानी कलर बनाना है, इसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको इस तरह का वाइट पेपर, ब्लू और वाइट, इन तीनों को आप जब मिलाएंगे तो ये आसमानी कलर बन जाएगा। तो ये आप शीशा टेप से इस पर इसको चढ़ा लीजिएगा। अब आपने पानी वाला स्टील के बर्तन में उसको ठंडा किया। उसके बाद आपने ये बोतल की नेक इतनी खाली रखिएगा, ये भी इतनी खाली रखिएगा। उसको फिर आपने लकड़ी के पीढ़ी पे या लकड़ी के टुकड़े पे इन दोनों बॉटल्स को फासले से रखना है कि एक दूसरे का शेडो ना पड़े। आपने सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक सिर्फ एक दिन रखना है और फिर आपने इसको 3 दिन इस्तेमाल करना है। तरीका मैं बता देती हूँ। ये जो येलो पानी है ये आपने दिन में एक बार लेना है, 2 औंस यानी आधा कप। और ये जो आसमानी कलर का पानी हमने बनाया ये सुबह शाम आधा कप लेना है आपने। जब तक आपका मसला हल ना हो आप ये इलाज कीजिए, इंशाल्लाह इससे आपका मसला हमेशा के लिए हल हो जाएगा। अब मैं आपको हिचकी के लिए एक हर्बल रेमेडी बताती हूँ, ये आप कीजिएगा, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। ये बादाम है, ये आपने 7 दाने लेने हैं। ये आपने 7 दाने लिए और ये आपने काली मिर्च के आप ये 5 दाने ले लें। और ये थोड़ी सी ये इतनी एक मिश्री आप ये लें। इन तमाम चीज़ों को थोड़ा सा पानी डाल के इसको आप चटनी की तरह, सॉस की तरह पीस लें और उसको सुबह शाम आप इसको चाटें। इससे आपका जो मसला है हिचकी का वो हल हो जाएगा। अब मैं आपको हिचकी के लिए एक और हर्बल रेमेडी बताती हूँ। ये है मुलट्ठी। इस मुलट्ठी को आप ये देखें जैसे ये छिली हुई है, इसको आप चाकू से हल्का हल्का आप इसको ऊपर का छिलका उतार लें। इस मुलट्ठी को सबको छिलका उतारने के बाद आप इसको बारीक पीस लें। बारीक पीसने के बाद आपने आधी चमची जो है ये मुलट्ठी पाउडर जो है नीम गर्म पानी के साथ लेना है। इससे आपकी हिचकी जो है ना उसको बहुत फ़ायदा होगा। बहुत खुश रहिए, दूसरों को खुश रखिए, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा कीजिए। अल्लाह ताला आपका निगहबान हो। अल्लाह हाफिज़।